ओके कैन यू पीपल सी माय स्क्रीन? कैन यू गाइस सी माय स्क्रीन? ऑल राइट, थैंक यू. ऑल राइट, सो वी आर गोइंग टू All right. So I'm going to now start the session, and we will have this. So, like I said, we have done introduction to software testing, testing principles. We did it. I revised it 2 days. Yesterday I revised it, and day before yesterday also I revised it. Today is the session four. So I'm not going to again go back into testing principles. We did skills of testing. This was the modules that we covered for day one. Now we are into the and then we started with SDLC. We started with STLC. We covered that in the day two, and half of the software testing we also covered in day two, and then half of the software testing in yesterday we covered. You remember, guys? We covered smoke testing. We covered sanity testing. We covered regression testing. We covered ad hoc testing. We covered exploratory testing. So we did cover all this, and this is very important. And the people who have taken the recordings or who have taken the notes from the show, please the remaining who have not yet done, please go ahead and have a look at all those materials that we are, because it will just be very handy. You just have to read once. I'm just putting the link detail. If you want, you can just go there and start getting the recordings and the materials and the notes. Everything is in very, very detailed way that we have put it there. All right. Okay. Now what is there? Now we have done this. We have done. Now we have done. Yes, we did levels of software testing. Can anybody quickly tell me levels of software testing? I'll just give 10 seconds, and then if I do not receive, I will tell myself what are the levels of software testing, and then we move forward for writing for this all contents. If anybody can type, what is the levels of testing? Yes, correct. So people have started saying, ma'am, it is unit testing, it is integration testing, it is SIT testing, and then it is UAT testing. Yes, that's the level of testing. Smoke testing is not a level of testing, that is a type of testing. All right, smoke testing is a type of testing that will come under the system testing level. ठीक है, smoke testing, जितने testing हमने पढ़ा ना, जैसे smoke testing हम पढ़े, हम रिग्रेशन टेस्टिंग पढ़े, हम सैनिटी टेस्टिंग पढ़े, वो सब कौन से लेवल के अंदर आएंगे? वो सारे सिस्टम टेस्टिंग के अंदर आएंगे. सिस्टम टेस्टिंग मींस क्या था? टेस्टिंग द सिस्टम एज अ होल. जब हम टेस्टिंग द सिस्टम एज अ होल करते हैं, तो हमारे पास पूरा का पूरा एप्लीकेशन होता है टेस्ट करने के लिए. ठीक है, तब हम इसमें अपने ये सारी चीजें लगाते, तब हम इसमें स्मोक टेस्ट लगाते, तब हम इसमें फंक्शनल टेस्टिंग करते, सिस्टम टेस्टिंग करते, फिर हम उसपे रिग्रेशन टेस्टिंग करते, फिर हम उसपे सैनिटी टेस्टिंग करते हैं, फिर हम वापिस उसपे फंक्शनल टेस्टिंग करते हैं, फिर हम रिग्रेशन टेस्टिंग करते हैं. लेवल हमारा मतलब सबसे छोटा लेवल से बड़ा लेवल कौन सा है? ठीक है, सबसे छोटा लेवल से बड़ा लेवल कौन सा? यूनिट टेस्टिंग सबसे छोटा लेवल है, इंटीग्रेशन उसके बाद का लेवल है. जब हम सिर्फ दो दो मॉड्यूल्स को देखते हैं, फिर उसके बाद हमारा सिस्टम टेस्टिंग है, फिर हमारे पास यूएटी टेस्टिंग है, जहां पर खुद एंड यूजर क्या करता है? टेस्टिंग करता है. ठीक है, सो दिस आर दी लेवल्स ऑफ, और हम यूएटी में भी स्मोक टेस्टिंग अप्लाई कर सकते हैं. हर एक लेवल पे ना गाइज, एट ऑल दी लेवल वी कैन डू ऑल टाइप्स ऑफ टेस्टिंग. हम हर लेवल पे सारे टेस्टिंग वाली टाइप्स है ना, वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं. मैं मतलब यूएटी कर रही हूँ, तो मैं यूएटी में भी स्मोक टेस्ट कर सकती हूँ. जब मैं एसआईटी कंप्लीट कर लूंगी ना, तभी वो यूएटी पे जाएगा. तो हो सकता है कि यूएटी के डिप्लॉयमेंट के टाइम पे डिप्लॉयमेंट टीम ने कुछ गलती कर दी, और जब यूएटी के टेस्टर्स ने स्मोक टेस्टिंग किया, तो उन्हें उन्हें एरर आया, पेज के नॉट बी फाउंड. या जब वो एक जगह क्लिक करते हैं, तो वो डेटा ही सारा का सारा मिसिंग है, जो कि SIT में नहीं था. तो जब SIT से UAT में गया, जब डिप्लॉयमेंट किया, तो शायद कोई फाइल मिसिंग होगी, शायद कनेक्शन वाज नॉट प्रॉपरली एस्टैब्लिश्ड. तो उस समय वो UAT में भी उसने स्मोक टेस्टिंग करा यूजर ने, और उसको वहां पर फेल हो गया. ठीक है, सो एट एवरी टेस्ट लेवल्स यू कैन अप्लाई दोस टेस्टिंग टाइप्स. एम आई क्लियर?
समझ आ रहा है आपको कि हर एक लेवल पर आप सारे टाइप्स ऑफ टेस्टिंग यूज कर सकते हैं. सी ऐसे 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 कोई रूल नहीं है कि अगर किसी इंटरव्यूअर ने पूछा कि आपको आप रिग्रेशन टेस्टिंग कहाँ पे यूज करेंगे. सो रिग्रेशन टेस्टिंग कैन बी यूज एनीवेयर. रिग्रेशन टेस्टिंग कैन बी यूज इन SIT, रिग्रेशन टेस्टिंग कैन बी यूज इन UAT, कहीं भी आप रिग्रेशन टेस्टिंग यूज कर सकते हैं. ठीक है ठीक है ठीक है गाइज, वेलकम वेलकम गाइज. सो द पीपल हु आर सेइंग थैंक यू मैम, सो वेलकम. All right. So we did levels of testing. We did SDLC model. We did waterfall model. Anybody remember? There were two key lines for V and V model that we discussed. And anybody remember what was the two line that we said about V and V model? That was a very two important lines. When you said that to the interviewer, he will understand that okay, the guy knows something. So if anybody can tell that, I just want to understand if you people are revising it, if you are attentive. राइट, इट इज एन इंटरक्शन, इंटरक्टिव सेशन. सो आपने भी जवाब देना है. अगर आप मुझसे क्वेश्चंस नहीं पूछेंगे तो जाहिर सी बात है मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूंगी. यस, और बोथ द आंसर शुड बी देयर, नॉट ओनली द वन, यू नीड टू टेल बोथ. यस करेक्ट, या आई एम नॉट टेलिंग द आंसर, आई एम रीडिंग, आई एम सीइंग द पीपल हु आर रिप्लाइंग टू देम, आई एम सेइंग करेक्ट. आई डोंट वांट टू रीड इट. इफ आई वांट टू रीड इट, अदर्स माइट नॉट रिप्लाई इट. ओके, so tell me quickly, what does the V and V just two liner means? Yeah, it is a verification and validation model for sure. Correct, but what does it mean? V and V is a verification and validation, but uske do key lines kya the? Hum kisko verification bolenge, hum kisko validation bolenge? No, verification is not done by tester. Okay, let me just type. Validation is done by testers. Okay, validation is not done by developers. Validation is done by testers. Okay? Yes. So building the product right. Building the product right is called verification, and building the right product is called validation, and validation is done by the testing team. Building the right product means हमने क्या सच में सही product ही deliver किया है. You remember I gave you an example of the house yesterday, that आपने आपकी requirement थी 4x6 का window और builder ने 6x6 का दिया, भले वो कितना ही अच्छा क्यों ना हो, लेकिन हमारे लिए वो validation fail हो गया है. That is what is the validation. At the end, you validate when? You validate it at the end. Right? You validate it at the end. So, wo kehlata hai validation. So, that is a very important thing about V and V model. Now, we are going to study about. So, guys, these all we already have completed. So, ab hum kya karne wale hain? Ab hum padhne wale hain. अब हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं? अब हम आगे का पढ़ने वाले हैं. अब ना हम टेस्ट केस डेवलपमेंट पढ़ेंगे, टेस्ट केस डॉक्यूमेंट एंड टेस्ट केस डेवलपमेंट. सो अब मेरे पास याद है, तुम लोगों को याद है हमारा टेस्ट एसटीएलसी. एसटीएलसी में सबसे पहले हमारे पास क्या था? सबसे पहले हमारे पास क्या था कि हम प्लानिंग और रिक्वायरमेंट एनालिसिस करेंगे. फिर हमारे पास क्या था? टेस्ट प्लान था. मैं क्विकली ना टेस्ट, यहाँ पे मैंने टेस्ट प्लान लिखा नहीं है, मैं काम करती हूँ, मैं क्विकली टेस्ट केस के पहले ना टेस्ट प्लान आप लोगों को दिखाती हूँ. मैं इसमें इंक्लूड करती हूँ कि वी विल ऑल्सो हैव अ क्विक लुक एट द टेस्ट प्लान डॉक्यूमेंट. याद है पहला स्टेप था रिक्वायरमेंट एनालिसिस, फिर था टेस्ट प्लान, और फिर था टेस्ट केस डिजाइन. हम आज पढ़ने वाले हैं टेस्ट प्लान और टेस्ट केस डिजाइनिंग, दोनों पढ़ेंगे. तो जस्ट अलाउ मी 2 मिनट्स, आई एम गोइंग टू शेयर द टेम्पलेट ऑफ टेस्ट प्लान. हाउ डज अ टेस्ट प्लान लुक एंड हाउ डज अ टेस्ट केस डेवलपमेंट और टेस्ट केस डॉक्यूमेंट लुक्स लाइक. आज हम ये दोनों पढ़ने वाले हैं. ठीक है कि नहीं? मैम टेस्ट केस प्लान, यस मैम, थैंक यू. हम टेस्ट प्लान खोल रहे हैं और हम क्या खोलेंगे अभी उसके बाद? टेस्ट केस डेवलपमेंट का टेम्पलेट भी खोलेंगे. ठीक है,
All right, everybody. All right. Okay. Very good. Resume, share. I'm going to share you what all things we are going to share this. We are also going to share this. And what else? What else I'm going to, I want you to share? I want to share the test case plan. ठीक है और प्लान भी शेयर करते हैं हम लोग टेस्ट प्लान भी शेयर कर लेते हैं ठीक है फिर हम टेस्ट प्लान भी समझ लेंगे कि कैसा होता है टेस्ट प्लान वेरी नाइस चलिए कर दिया मैंने बोलिए बोलिए पवन मैम खाली मैम लिख के क्या आगे भी बोलो क्या हाँ टेस्ट केस एंड टेस्ट प्लान करेक्ट तो हो यहीं पर हो ना आप लोग अटेंटिव हो वेरी नाइस हाँ ऑल राइट चलिए अब बस ये बताइए कि आप लोगों को टेस्ट प्लान दिख रहा है यस टेस्ट केस एंड टेस्ट प्लान आर डिफरेंट यस प्लान का मतलब क्या होता है किसी चीज की प्लानिंग करते हैं उसको प्लान बोलते हैं ठीक है टेस्ट की प्लानिंग करते हैं ना वो टेस्ट प्लान कहलाता है ठीक है सो नाउ गाइस दिस इज हाउ अ टेस्ट प्लान लुक्स लाइक समवेयर अराउंड ये डॉक्यूमेंट जो रहता है ना समवेयर अराउंड 20 से 25 पेज का रहता है डिपेंड्स अपॉन द प्रोजेक्ट एंड ऑल दैट तो जैसे कोई भी प्लान रहता है तो मैंने ऐसे लिखा टेस्ट प्लान फॉर फैट का या कोई भी प्लान आप लिख सकते हैं जैसे मैंने लिखा कोई भी हमारे पास प्रोजेक्ट है ठीक है तो हम उस प्रोजेक्ट एक्स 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 का नाम देके लिख रहे हैं टेस्ट केस वो टेस्ट प्लान फॉर प्रोजेक्ट एक्स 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 अब ये ऐसा फॉर्मेट रहता है ठीक है हमेशा ऐसा फॉर्मेट रहता है जब भी आपसे कभी कोई इंटरव्यूअर पूछे कि हैव यू सीन अ टेस्ट प्लान आपका आंसर ऐसा नहीं होना चाहिए भले आपने देखा है नहीं देखा हो बनाया है नहीं बनाया आपका आंसर क्या होना चाहिए यस आई हैव सीन अ टेस्ट प्लान मुझे टेस्ट प्लान मैंने देखा है मुझे पता है टेस्ट प्लान क्या होता है भले तुम्हारा आंसर ये हो सकता है कि मैंने देखा है टेस्ट प्लान क्या होता है मुझे पता है टेस्ट प्लान क्या होता है हाँ पर मैंने बनाया नहीं है तो उससे क्या होगा कि जब आप आंसर जब तो फिर वो इंटरव्यूअर समझ जाएगा कि हाँ इसको पता है भले इसने बनाया नहीं है लेकिन ये ऐसा भी नहीं है कि टेस्टिंग में टेस्ट प्लान क्या होता है इसके लिए एकदम अनोखी चीज मैंने पूछ डाली तो इससे क्या होगा कि वो हमसे इतना डिटेल में टेस्ट प्लान के क्वेश्चंस नहीं पूछेगा लेकिन वो ये जरूर पूछ सकता है कि अच्छा आपने क्या देखा है आपने क्या देखा टेस्ट प्लान पे तो आज हम वही देखने वाले हैं कि हम ये बोल सकते हैं कि उस टेस्ट प्लान में क्या क्या रहता है टेस्ट प्लान का कंटेंट क्या है क्या चीजें उसमें जानी चाहिए क्या चीजें उसमें नहीं जानी चाहिए ये सब कुछ हम ये समझ लेते हैं ठीक है तो जब आप आंसर करेंगे तब आप थोड़े से अवेयर रहेंगे यू विल बी अवेयर दैट व्हाट अ टेस्ट प्लान इज कॉल्ड ठीक है सबसे पहले हमने क्या लिखा टेस्ट प्लान फॉर दी प्रोजेक्ट फिर हम डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट की कौन डॉक्यूमेंट बना रहा है कौन है ऑथर कौन है उसका स्टेटस क्या है वर्जन क्या है डेट क्या है ये सारा डॉक्यूमेंट का ये लिख लिया ठीक है डॉक्यूमेंट ओनर मतलब टेस्ट प्लान जनरली जनरली कोई भी बना सकता है लेकिन उसको ओन कौन करेगा मतलब कि वो उसमें उस मतलब ओनर का मतलब होता है कि उसमें कोई भी चेंज उसके अप्रूवल के बिना नहीं हो सकता है वो हमेशा रहेगा टेस्ट मैनेजर या टेस्ट लीड डिपेंड करता है प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट ठीक है कभी टेस्ट लीड के पास भी उतनी अथॉरिटी रहती है कि वो डॉक्यूमेंट को ओन करेगा और उसकी मर्जी के बिना कुछ नहीं हो सकता डिस्ट्रीब्यूशन लिस्ट मतलब ये टेस्ट प्लान किसको किसको डिस्ट्रीब्यूट होगा हर एक को तो नहीं जाके डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे कि लो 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 देखो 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 नहीं कर सकते ना सो दीज हु आर द पीपल हु वांट टू सी दिस हमारे पास स्टेक होल्डर्स कौन है हमारे कस्टमर्स हम जिनको जे देना चाहते हैं हम आईटी को देना चाहते हैं हम किसको ये सारा टेस्ट प्लान देने वाले रहेंगे ठीक है तो इतने सारे डिस्ट्रीब्यूशन लिस्ट 2 की हो सकती है 10 की हो सकती है 20 की हो सकती है अब ये कंटेंट्स है ठीक है अब इतना सारा कंटेंट इसमें भरा हुआ है अब हम डालेंगे इंट्रोडक्शन कि ये डॉक्यूमेंट क्यों बना है ये डॉक्यूमेंट में हम क्या लिखेंगे ये डॉक्यूमेंट इसीलिए बना है क्योंकि हम बताने वाले हैं कि हम A to Z कैसे टेस्टिंग करने वाले हैं A to Z means starting till end how am I going to test a particular application मेरी स्ट्रेटेजी क्या है अगर अगर सिंपल से मैं एग्जांपल लूं अगर अपन ने को एक एक घर बनाना है we want to build a new house what is the process प्रोसेस इज पहले मैं जाके जगह देखूंगी मुझे कौन सा जगह पसंद आया है मुझे कौन सा बिल्डर मुझे आर्किटेक्ट से मैंने पहले उसके बाद मैं डिजाइन बनवाऊंगी आर्किटेक्ट से फिर मेरा फाउंडेशन बनना शुरू होगा
उसके ऊपर जो छोटे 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 स्टेप्स होते हैं ना, फिर फाउंडेशन बनना स्टार्ट होगा, फिर नींव रखेगी, फिर फर्स्ट फ्लोर बनेगा, फिर उसके बाद सेकंड फ्लोर, फिर थर्ड फ्लोर का अगर मेरे पास प्लान अकॉर्डिंगली है, तो मैं स्टेप बाय स्टेप वो पूरा प्रोसेस मेरा स्टार्ट से लेकर एंड तक कैसे रहेगा, मतलब मेरे पास, मैं ऐसे ही बैठी हुई हूँ और किसी ने मुझे बोला कि पता है कल ना हमारे पास एक प्रोजेक्ट आ गया है, तो फिर मैं पूछूंगी ओके बहुत अच्छी बात है गुड, सो मैं फिर बोलूंगी कि ओके तो अपने को टेस्टिंग स्टार्ट करनी है, तो मैं बोलूंगी कि ऐसे नहीं होती है टेस्टिंग स्टार्ट, वी नीड टू हैव अ प्लान, आई नीड टू क्रिएट अ टेस्ट प्लान, एंड दिस इज व्हाट इट इज द टेस्ट प्लान। इसमें मैं सारे वो चीजें लिखूंगी कि मैं जैसे जैसे टेस्टिंग आगे आगे बढ़ेगा ना, तो मैं क्या क्या और कैसे कैसे करूंगी। दिस इज कॉल्ड द टेस्ट प्लान, ठीक है, दिस इज कॉल्ड द टेस्ट प्लान। अब उसमें मैंने इंट्रोडक्शन में लिख दिया कि ये डॉक्यूमेंट क्या करता है, ये डॉक्यूमेंट किस लिए बना हुआ है, ठीक है, और फिर उसके बाद फिर मैं क्या बोलूंगी कि ये डॉक्यूमेंट, अब डेवलपमेंट समरी, डेवलपमेंट मतलब अब यहाँ पे मैं प्रोजेक्ट की समरी के बारे में बात करूंगी कि दिस प्रोजेक्ट वॉज देयर फॉर वॉट, दिस प्रोजेक्ट इज देयर फॉर वॉट, दिस प्रोजेक्ट इज बिल्ड फॉर दिस दिस एक्टिविटी, दिस प्रोजेक्ट इज बिल्ड फॉर दिस एक्टिविटी, ये प्रोजेक्ट इस एक्टिविटीज के लिए बना है, दिस इज कॉल्ड द डेवलपमेंट समरी ऑफ दैट प्रोजेक्ट। उसमें कौन कौन इन्वॉल्व है, स्टेक होल्डर्स, ठीक है, ये हो गया। फिर डेवलपमेंट कौन करने वाला है, उसका स्कोप, अ स्कोप इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मीन्स कौन क्या क्या चीजें स्कोप में है, मतलब उसकी फंक्शनैलिटी, क्या फंक्शनैलिटी स्कोप में है, क्या फंक्शनैलिटी स्कोप में नहीं है, ठीक है। फिर हम उसकी एनालिसिस कैसे करेंगे, मतलब प्रोसेस क्या है, मैं पहले टेस्ट प्लान बनाऊंगी, फिर मैं टेस्ट केसेस लिखूंगी, फिर मैं टेस्ट एविडेंस बनाऊंगी, टेस्ट एविडेंस मतलब प्रूफ, फिर उसके बाद मैं टेस्ट कंप्लीटेशन रिपोर्ट लिखूंगी, ये सारा मैं उसमें कंप्लीट करूंगी, ठीक है। फिर SIT, SIT इज व्हाट, सिस्टम इंटीग्रेशन टेस्टिंग, मेरा SIT कैसे होगा, ये देखो मेरा SIT कैसे होगा, मेरा UAT कैसे होगा, ठीक है, ये ओल्ड मॉडल था, मतलब ये प्रोजेक्ट का ओल्ड मॉडल था, ऐसे पहले काम करता था, अब इसमें चेंज क्या है, चेंज ये है कि अब ये बॉक्स नहीं रहेगा, अब मैं यहां से इस प्रोसेस से सीधा इस प्रोसेस में आऊंगी, तो उसलिए मैंने ये न्यू मॉडल बनाया। लोगों को याद है नॉन फंक्शनल टेस्टिंग, परफॉर्मेंस टेस्टिंग, वो करना है कि नहीं करना है हमें, वो इसमें इंक्लूड करेंगे, सिक्योरिटी टेस्टिंग करनी है कि नहीं करनी है, आउट ऑफ स्कोप क्या मीन्स हम क्या टेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्या है टेस्ट का, फेज वन में, दो फेज में ये प्रोजेक्ट का टेस्टिंग होगा, फेज वन में हम ऐसे करेंगे, फेज टू में हम ऐसे करेंगे, एजम्पशंस क्या, एजम्पशंस मतलब हम क्या क्या मान के चले, हम ये मान के चलेंगे कि BRD जो रहेगी वो बार बार आप चेंज नहीं करते रहोगे, मुझे एक बार आपने BRD दे दी तो फाइनल रहेगी, मुझे डेवलपमेंट टीम का पूरा सपोर्ट मिलेगा, मुझे बिजनेस टीम का पूरा सपोर्ट मिलेगा, ये सारी चीजें ना मैं एज्यूम करके चलूंगी, ठीक है। अब उसके बाद स्केड्यूल, ये देखो BRD किस दिन इशू हुई, BRD इस दिन इशू हुई, फिर उसके बाद टेस्ट प्रिपरेशन मैंने कब स्टार्ट किया, टेस्ट प्रिपरेशन मैंने कब खत्म किया, टेस्टिंग मैंने कब स्टार्ट की, UAT कब स्टार्ट हुआ, ये सारी चीजें को बोलते हैं टेस्ट स्केड्यूल, इसको क्या बोलते हैं टेस्ट स्केड्यूल। फिर मैंने डेट के साथ डाला कि मैं प्लानिंग 3 हफ्ते करूंगी, देखो ये यहाँ लिखा, यहाँ से यहाँ तक मेरी प्लानिंग होगी, फिर यहाँ से यहाँ तक मेरी मेरा क्या होगा प्रेप होगा जैन फेब मार्च में, फिर यहां से यहां तक मेरा UAT होगा, तो दिस इज अ प्रॉपर टेस्ट प्लान। देखो यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है 4th, 11th, and 18th January को टेस्ट प्लानिंग हुआ, फिर टेस्ट प्रेप हो गया, सो दिस इज अ डिटेल्ड डॉक्यूमेंट विच यू विल रेफर, ठीक है। Somebody was asking me the other day what is an entry and exit criteria ma'am, तो मैंने उसमें एक्सप्लेन किया था कि मैं कब SIT में एंटर करूंगी, अगर मेरा स्मोक टेस्ट फेल हो गया तो मैं SIT में घुसूंगी ही नहीं, so this is what I say entry and exit criteria, ये मैं mention करूंगी यहाँ पे, ठीक है। test environment कौन सा होगा, जैसे याद है हम बोल रहे थे कि irctc.test.co.in देंगे, ऐसे ही कौन कौन से test environment हम यूज करेंगे, test data कहाँ से आएगा, test tool क्या होगा, याद है मैं बोल रही हूँ कि ALM tool बहुत important है, QC का higher version है, तो ALM tools कसम, ये देखो यहाँ पे लिखा है the following ALM location पे सारी चीजें हम store करेंगे, ऐसे करके ना पूरा का पूरा, ये देखो ये स्क्रीनशॉट ऐसा दिखता है ALM, फॉर द पीपल हु हैव नॉट सीन ALMs looks like this, ऐसा दिखता है। तो यहाँ पे देखो टेस्ट प्लान होता है, टेस्ट लैब होता है, टेस्ट रन होता है, इसी की मैं बात कर रही थी कि वो हमारे जो जो हम बात कर रहे थे ना QA एक्सपर्ट कोर्स, जिसमें आपको ALM का एक्सेस मिलेगा और जिसमें आप ALM के अंदर जाके देख सकते हैं कि कैसे टेस्ट केस लिखते हैं, प्रोजेक्ट देखो ऐसे ऐसे फोल्डर्स बने रहते हैं, SIT, UAT, रिग्रेशन, ऐसे करके फोल्डर्स बने रहते हैं, फिर उसके अंदर हम वो टेस्ट केसेस डालते हैं, उसके अंदर हम एग्जीक्यूट करते हैं, तो आपको रियल रियल प्रोजेक्ट एक्सपीरियंस मिलता है, ठीक है।
टेस्ट सपोर्ट, हमें हमें सपोर्ट चाहिए रहेगा नहीं, डेवलपमेंट टीम से सपोर्ट चाहिए, हमें बिजनेस से सपोर्ट चाहिए, मैं रिपोर्टिंग कैसे करूंगी, मैं डिफेक्ट कैसे मैनेज करूंगी, तो ये सारी की सारी चीजें ना हम इसमें लिखने वाले रहेंगे कि हम क्या क्या टेस्ट करेंगे, रिस्क क्या है. इट इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू मेंशन द रिस्क. अचानक से रिस्क क्या है, रिक्वायरमेंट्स में नॉट बी अंडरस्टूड. आपने बीआरडी इतनी कॉम्प्लेक्स लिखी है कि टेस्टिंग टीम को बीआरडी नहीं समझ आ रही है. सो ये मेरे लिए रिस्क है, क्योंकि अगर मुझे बीआरडी नहीं समझ में आई तो मैं टेस्ट के सही से नहीं लिखूंगी. मैं टेस्ट के सही से नहीं लिख रही हूँ मतलब मैं एग्जीक्यूट सही से नहीं कर रही हूँ. एग्जीक्यूट सही से नहीं कर रही हूँ उसका मतलब कि जो कस्टमर को चाहिए वो मिल नहीं रहा है उसको. मैं हाईलाइट करूंगी सारे रिस्क, ठीक है. एंड दिस इज व्हाट, सो ये बोलता है तुम्हारा टेस्ट प्लान. एंड टू एंड टेस्टिंग का जो अप्रोच होता है ना, स्टार्ट से टेस्टिंग की साइकिल से स्टार्ट से लेकर टेस्टिंग के एंड तक हम उसको कैसे करने वाले मैनेज, दैट इज कॉल्ड द टेस्ट प्लान. ठीक है, ये हो गया टेस्ट प्लानिंग. Now, have you any questions on this test plan? Pe hai questions, guys? So then type it quickly. You when an interview people ask you, have you seen the test plan? Then what we need to say? Yes, we have seen the test plan. So questions puch sakte hai, contents of test plan bataiye. So aapko pura 20-30 contents yaad karne ki zarurat nahi hai. Hamare paas jitne contents hai, jaise in scope, out of scope, test tools, test environments, defect management, reporting, communication. Test closure, ये सारे 8-10 points आप बोल सकते हैं, and then the interviewer will think, yeah, that the guy has not prepared the test plan, but he has the knowledge of test plan. ठीक है? What would be the definition? What would be the best definition? How is the template for the test plan? This is the template for test plan that I showed Rushikesh. And what would be the best definition? So test plan explains you all the testing activities that you will be carrying out for the delivery of the project. That is what is the definition of test plan. It explains that how you are going to test, what you are going to test, when you are going to test. ठीक है, एनीथिंग मोर? दैट इज द टेस्ट प्लान टेम्पलेट. दैट एनी स्पेसिफिक लाइक टेस्ट केसेस? या सो दिस इज द टेम्पलेट, राइट? इट विल हैव दिस ओनली, लाइक सी, दिस कंटेंट्स आर कॉमन अक्रॉस ऑल द टेस्ट टेम्पलेट्स. कि आपके पास इंट्रोडक्शन होगा, आपके पास स्कोप होगा, आप ऑब्जेक्टिव लिखेंगे, आप स्केड्यूल लिखेंगे, आप एंट्री एग्जिट क्राइटेरिया लिखेंगे. ये कॉमन है, ये आपको लिखना ही लिखना है. ठीक है, ठीक है. एंड दिस विल, आई एम गोइंग टू पुट दिस इन द स्टोर, सो यू कैन हैव अ लुक एट द स्टोर. आप स्टोर पे जाके इसको देख सकते हैं. ठीक है, ऑल राइट. सो लेट मी क्विकली मूव ऑन टू द टेस्ट प्लान हो गया हमारा. वी विल नाउ मूव ऑन टू व्हाट, टेस्ट केस. हम अब टेस्ट केस पे, वी विल जस्ट मूव ऑन टू द टेस्ट केस. ओके, लेट मी नो इफ यू कैन सी द टेस्ट केस. आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड दैट. Can you see the test case template page, the Excel that I have shared, or I have to reshare it again? Can you guys see the test case Excel? Yes, very good. All right. Thank you. Yes, visible. Now, what happens is, अब आपका टेस्ट प्लान बन गया. आपको पता चल गया है कि हम एक एप्लीकेशन को ना कैसे टेस्ट करने वाले हैं. अब मैं जब कितने सारे ऑर्गेनाइजेशन ऐसे होते हैं जो टूल नहीं यूज कर रहे. मान लो कि वो ALM नहीं यूज कर रहे, वो QC यूज नहीं कर रहे, वो जीरा यूज नहीं कर रहे. ठीक है, दे डोंट हैव द टूल्स. सो देन हाउ अ टेस्ट केस विल बी रिटन? टेस्ट केस विल बी रिटन इन द एक्सेल. Test case will be written in the Excel. So this is the template for test case. Okay. So we just say that हम पहले लिखते हैं test case ID, क्योंकि test case _001 हुआ. लेकिन जब हम tools use करते हैं ना, तो tool अपने आप एक ID generate करता है. मैंने जब plus पे click किया ना, tools के पास ना एक plus करके icon रहता है. Plus का मतलब होता है add. और जैसे ही मैंने plus पे click किया, तो वो एक test case ID अपने आप generate कर देता है. तो हमें ये लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है. अब ये क्या है? Test case name. Guys, first focus on this one. First focus on this. ठीक है? First focus on this. Then we are going to look at this. Okay?
हाँ, टेस्ट केस आईडी हो गया, टेस्ट केस नेम। टेस्ट केस नेम मींस हम किसको टेस्ट करने वाले हैं, हम किस चीज को टेस्ट करने वाले हैं उसको बोलेंगे टेस्ट केस नेम। प्री कंडीशन मतलब कि उस चीज को टेस्ट करने के लिए एक वर्ल्ड वाइड रूल है, अगर तुम कुछ भी करना चाहो गाइज, पीपल इफ यू वांट टू डू एनीथिंग, आपको तुमको लगता है कि हमें इंटरनेट की जरूरत पड़ेगी तो प्री कंडीशन तो हो ही गया ना, मतलब एक इंटरनेट की एक्सेस की जरूरत है, इंटरनेट खुलना चाहिए। प्री कंडीशन का मतलब होता है प्री रिक्विजाइट, वॉट इज द थिंग दैट शुड ऑलरेडी बी अवेलेबल टू यू टू डू दैट टेस्टिंग। ठीक है, स्टेप्स, वो स्टेप्स बताइए। इतना क्लियर, इतना क्लिस्टर क्लियर तुम्हारा टेस्ट केस होना चाहिए ना कि कल को अगर एक न्यू कैंडिडेट आता है और हमने उसको ये वाला डॉक्यूमेंट दिया तो वो 2 या 3 बार अगर वो इसको गो थ्रू करता है तो उसको अपने आप ही समझ में आ जाना चाहिए। मतलब दिस डॉक्यूमेंट शुड बी वेरी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी। अगर मैंने उसको अपना टेस्ट प्लान और अपना टेस्ट केस दिया, शेयर किया मैंने अपना उसके साथ, देन 60-70% द गाय शुड अंडरस्टैंड बाय रीडिंग दोज टू डॉक्यूमेंट्स। Only few things he need to come up and ask कि ये नहीं समझ आया, वो नहीं समझ आया, that is very much obvious, that is okay. But then 60-70% चीजें उसे हमारे 2 document देख के समझ आ जाना चाहिए, ठीक है? So ये test steps हमने लिखा है। ये हो गया test step कि open the browser, ये वो expected result, expected मतलब क्या करना चाहिए, ठीक है? And actual result, और क्या है? And actual result के बाद क्या है? Test result. टेस्ट रिजल्ट मतलब पास हुआ है कि फेल हुआ है, फिर कुछ कमेंट अगर आपको देना है तो आप कुछ कमेंट दे सकते हैं। अब ये वाला टेस्ट केस का जो है ना, ये हमने बनाया था Amazon के लिए, Amazon के लिए दिख रहा है यहाँ पे Amazon लिखा, Amazon के लिए बनाया था, टू वेरीफाई दैट यूजर इज एबल टू लॉग इन अकाउंट इन द वेबसाइट Amazon। अब अगर लॉग इन है, अगर लॉग इन करना है गाइस, तो उसकी प्री कंडीशन क्या होनी चाहिए? प्रीकंडीशन तो यही होनी चाहिए ना कि यूजर के पास एग्जिस्टिंग अकाउंट होना चाहिए, ब्राउजर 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 होना चाहिए और एक एग्जिस्टिंग अकाउंट होना चाहिए। लॉगिन बोल रहा है, क्रिएट नहीं बोल रहा है। अगर क्रिएट बोलता तो हम यहाँ पर ये प्रीकंडीशन नहीं डालते दैट यूजर शुड हैव एन एग्जिस्टिंग अकाउंट, क्योंकि केस ही हमारा बोल रहा है दैट यू क्रिएट अ न्यू अकाउंट फॉर यूजर। उसमें हमारे पास क्या रहता है दैट यूजर शुड हैव अ ब्राउजर इंस्टॉल्ड, राइट? User should have a browser installed. ठीक है guys, अब step क्या है? Open browser, open URL, add enter a username, password, enter a valid mobile number for verification and for entering the OTP. मतलब जो steps आप करोगे ना, आप यहाँ पे लिख रहे हो और उसके अगेंस्ट में एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स लिख रहे हो। ओपन ब्राउजर, ब्राउजर शुड बी ओपन। गाइस जब हम एक्सपेक्टेड लगाते हैं ना तो हमें वर्ड शुड लगाना चाहिए। वर्ड शुड मतलब ये होना चाहिए, ऐसे हम बोल रहे हैं। हम क्या बोल रहे हैं कि ये होना चाहिए, इसीलिए हमको यहाँ पे शुड लगाना है। और एक्चुअल का मतलब होता है कि मैं ना पहले देखो एक्चुअल में कब भरूंगी, स्टार्टिंग में ना मेरा एक्चुअल ब्लैंक रहेगा, स्टार्टिंग में मेरा एक्चुअल ना ब्लैंक रहेगा, ठीक है? स्टार्टिंग में मेरा एक्चुअल ब्लैंक रहेगा जब तक मुझे एप्लीकेशन मिल नहीं जाता है। मतलब डेवलपमेंट टीम ने जब मुझे डिप्लॉय कर दिया ना टेस्ट एनवायरनमेंट में, सपोज irctc.test.com, तो मेरे पास तब ना मैं वेरीफाई, तब मैं कंपेयर करूंगी। ओके, क्या बोलता है? ब्राउजर शुड बी ओपन। तो मैं एक ब्राउजर क्लिक करके देखती हूँ, रियल में हो रहा है ब्राउजर ओपन, तब मैं क्या लिखूंगी? ब्राउजर इज opened, तब मैं क्या लिखूंगी? ब्राउजर, तब मैं शुड नहीं लगाऊंगी क्योंकि मैं रियल में टेस्ट कर रही हूँ ना, तो मैं लिखूंगी ब्राउजर इज भी नहीं, इज ओपन, ब्राउजर इज ओपन, ऐसे करके, है कि नहीं? ऐसे करके मैं लिखूंगी ब्राउजर इज ओपन। फिर ओपन यूआरएल, सेम ई-कॉमर्स साइट शुड बी ओपन, यूजर शुड बी एबल टू एंटर ऑल द मैंडेटरी डिटेल्स। ये इतने क्लियर लिखना है ना, टेस्ट एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स और टेस्ट स्टेप्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है? User should be able to enter all the mandatory and non-mandatory fields for creating and for logging the user. Enter करना चाहिए उसको और फिर वहाँ पे वो देखेगा अपना. Similarly, ऐसे ही करके to verify that user is able to browse a feature. Same to same ये सारा चीज भरेगा, test case ID भरेगा, test case name भरेगा, preconditions भरेगा, test steps भरेगा, expected, actual and then यहाँ पे क्या लिखेगा? Pass है कि fail है. हम यहाँ पे फेल भी लिख सकते हैं। अगर फेल है तो हमें क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे ना, कभी कभी ना ऐसे ऐसे भी रहता है डिफेक्ट आईडी, क्योंकि अगर फेल है तो हमें एक डिफेक्ट क्रिएट करना पड़ता है, डिफेक्ट नंबर DEF001 फॉर एग्जांपल, ठीक है? और फिर मैं यहाँ पे कमेंट डालूंगी कि द एक्चुअल एंड एक्सपेक्टेड इज नॉट मैचिंग,
तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगी, यूजर इज नॉट एबल टू लॉग इन, क्योंकि ये मेरा टेस्ट केस फेल हो गया है, तो मैं लिखूंगी यूजर इज नॉट एबल टू लॉग इन और फिर मैं उसके अगेंस्ट में डिफेक्ट दूंगी। ये सब मैं तब करूंगी जब मेरे पास कोई टूल नहीं है और मैं तब सब कुछ मैनुअली कर रही हूँ और मैं रोज के रोज ना इसका एक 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 ऐसे करके मैं उसको डेवलपमेंट टीम को भेजूंगी कि देखो मैंने ये टेस्ट किया था, इसको कॉपी करके मैं डेवलपमेंट टीम को सेंड करूंगी कि देखो मैंने इसको कॉपी किया था और फिर मैं उसको क्या करने की कोशिश कर रही हूँ, मैंने एग्जीक्यूट किया तो वो फेल हो गया है। इसको बोलते हैं टेस्ट केस राइटिंग ऑफ द टेस्ट केसेस या क्रिएशन ऑफ टेस्ट केसेस। नाउ कभी कभी क्या होता है कि कंपनीज के थोड़े थोड़े फॉर्मेट अलग हो सकते हैं, 90% ऑफ द कंपनीज के ऐसे ही फॉर्मेट होते हैं, अदरवाइज कभी कभी कोई कंपनी चाहती है कि हम एक दो कॉलम और ऐड करें, ठीक है, हम एक दो कॉलम और ऐड करें, हम यहाँ टेस्ट केस नेम लिखे, प्री कंडीशन लिखे, के टेस्ट स्टेप लिखे, तो ना यहाँ पे क्या रहता है कभी कभी कंपनीज क्या लिखती है टेस्ट केस नेम के बाद ना एक और एक चीज डाल देती है, उसको बोलते हैं हम टेस्ट केस डिस्क्रिप्शन। यहाँ पे वो क्या करेगा ना, टेस्ट केस डिस्क्रिप्शन डाल देगा, तो हम उसको अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं फिर टेस्ट केस को कि टेस्ट केस क्या करने वाला है क्या नहीं करने वाला है। जनरली मैंने इसलिए नहीं लिखा हुआ है क्योंकि जरूरत नहीं, क्योंकि हम टेस्ट स्टेप में उसका डिस्क्रिप्शन लिखते ही है कि यहाँ जाइए यहाँ करिए यहाँ जाइए यहाँ करिए, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे नहीं तो कभी कभी क्या कर सकते हैं, वी कैन ऑल्सो एड अ टेस्ट केस डिस्क्रिप्शन। यहाँ टेस्ट केस नेम जनरली टू वेरीफाई से स्टार्ट होता है, ठीक है, जैसे एक्सपेक्टेड रिजल्ट में शुड यूज करते हैं, एक्चुअल रिजल्ट में इज यूज करते हैं, वैसे ही टेस्ट केस में टू वेरीफाई यूज करते हैं। टेस्ट केस में क्या यूज करते हैं, टू वेरीफाई यूज करते हैं, ठीक है। अब ये हो गया, अब ना मेरे पास एक डॉक्यूमेंट है जिसमें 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 क्या है, मैं दिखाती हूँ, मैंने वो शेयर किया है आप लोगों के साथ, एक मिनट, ये तो टेस्ट प्लान है, न्यू शेयर करती हूँ, हाँ टेस्ट केस मटेरियल, ठीक है, ये देखो दिस इज अ 25 पेज डॉक्यूमेंट गाइज, वेर इन ना जब आप इंटरव्यूज में जाते हैं तो लोग पूछते हैं कि आपके पास एटीएम मशीन का टेस्ट केस क्या होगा, बाइक का टेस्ट केस क्या हो सकता है, ठीक है, किसी का भी पूछ लेंगे, कैलकुलेटर का टेस्ट केस क्या हो सकता है, ठीक है, एक कार का टेस्ट केस क्या हो सकता है, ठीक है, एक कॉफी मशीन का टेस्ट केस, मतलब इंटरव्यूअर का तो ऐसा है कि उसको जो सामने दिख जाए वो उसका एक टेस्ट केस पूछ लेगा, कि पेन का टेस्ट केस क्या होता है, डेट फील्ड का टेस्ट केस क्या हो सकता है, डोर का, तुम एक डोर पे एंटर किए उससे वो बोलेगा कि व्हाट आर दी टेस्ट केसेस फॉर अ डोर, तो ना इसमें ऐसे करके सारे जो जो आप सोच सकते हैं टेस्ट केसेस फॉर ऑनलाइन एप्लीकेशन, ये सारा है, सारा सारा, ठीक है, फेसबुक का टेस्ट केसेस क्या हो सकता है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन पेज का क्या हो सकता है, ऐसे करके ना सारा का, फैन का, देखो फैन का है तो दिस इज व्हाट, जितने बार मैंने इंटरव्यू लिया है, फ्लाइट रिजर्वेशन सिस्टम, तो जो जो आया है मैंने उन सब का टेस्ट केसेस इसमें लिख लिया है, ठीक है, एंड इफ यू हैव एन एनी इंटरव्यू और आप एक बार इसको गो थ्रू कर लिए, मान लीजिए लिफ्ट का पूछ रहा है, इसमें से आप चार पांच भी बता दिए तो मोर देन इनफ है, मैंने जितना हो सकता था मैंने सब सब सोच सोच के ऐड किया, नॉट नेसेसरीली आपके पास मोबाइल का आया है तो आप पूरा का पूरा बोलिए, आप इसमें से पांच छह भी बोलेंगे देन इंटरव्यूअर विल नो दैट द गाय इज प्रिपेयर्ड, ठीक है, माइक्रोवेव ओवन का, माउस का, कंप्यूटर का माउस का, उसका टेस्ट केस क्या है, नोट पैड का, पेन का, मैंने बोला ना वो तुमको एक पेन देगा, बोलेगा कि टेस्ट केस का, पेन का टेस्ट केस लिखिए, पेंसिल का लिखिए, ठीक है, सो दिस इज व्हाट इज देयर एंड यू कैन इजिली गो एंड चेक ऑल दिस, डाउनलोड इट, सेव इट एंड कीप इट विथ यू फ्रॉम आवर स्टोर, दैट इज व्हाट, सो दिस इज अ 26 पेज डॉक्यूमेंट, यू ऑल कैन इजिली गो देयर एंड चेक, ठीक है। मैम इसको एक्सेस करने का, ये टेस्ट केसेस एक्सेस करने का कहाँ से मिलेगा, ओके सो दिस इज वेयर यू कैन एक्सेस दी स्टोर लिंक इज ऑलरेडी बीन शेयर्ड, स्टोर लिंक आप थोड़ा सा ऊपर करिएगा तो आपको स्टोर लिंक दिख जाएगा, मैं वापस कर दे रही हूँ शेयर, ठीक है, डिफरेंस बिटवीन टेस्ट सिनारियोज एंड टेस्ट केसेस, सो टेस्ट सिनारियोज क्या होता है ना, एक टेस्ट सिनारियो के अंदर बहुत सारे टेस्ट केसेस आ सकते हैं, जब कोई चीज बड़ा होता है ना तब हम उसको, जैसे मान लो मैंने ना बुकिंग अ टिकट एक सिनारियो हो गया, उस बुकिंग अ टिकट के अंदर मेरे पास बहुत सारे टेस्ट केसेस बन जाएंगे, जैसे कि टू अ पेमेंट, स्केड्यूल अ रिजर्वेशन, ठीक है, प्रिंट द टिकट, ईमेल द टिकट, ये सारे सिनारियो इज समथिंग बड़ा जिसके अंदर अ टेस्ट केस इज अ सबसेट ऑफ अ सेट, इज अ सबसेट,
किसी चीज का सबसेट आपने सेट्स पढ़े, हमने हम सब ने टेस्ट सेट्स पढ़े, तो टेस्ट केसेस इज अ टेस्ट इज अ सबसेट ऑफ टेस्ट सिनेरियो. टेस्ट प्लान रियल लाइफ एग्जांपल. टेस्ट प्लान रियल लाइफ एग्जांपल, बिल्कुल मैंने रियल लाइफ एग्जांपल अभी आपको थोड़ी देर पहले हमने एक हाउस का रियल लाइफ एग्जांपल देखा कि हाउ यू आर गोइंग टू बिल्ड योर हाउस. अगर आपके पास अपना एक घर है, आप उसको बनाने के लिए क्या प्लान रहेगा? अचानक आपको रातों रात तो आप बोलेंगे नहीं कि कल से घर बनाना स्टार्ट कर लेते हैं. आप जो जो उस घर में रहने वाले रहेंगे वो सारे लोग बैठ के डिस्कस करेंगे कि ये हमें घर में चाहिए. फिर जो लोग अच्छी प्लानिंग से जाते हैं वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट करते हैं कि हमको 10x10 का एक बेडरूम होना चाहिए, हमारा विंडो इस साइज का होना चाहिए, हमारा किचन इस साइज का होना चाहिए, हमारे ड्रॉअर्स इतने इस डिमेंशन के होने चाहिए, हमें गार्डन इतनी जगह का चाहिए. सो व्हेन यू ऐड ऑल दोस डिटेल्स इट बिकम्स नथिंग बट अ टेस्ट प्लान. दैट इज व्हाट वी आर मेकिंग. डिफरेंस बिटवीन अ टेस्ट प्लान एंड अ टेस्ट स्ट्रेटजी. सो गाइज, टेस्ट स्ट्रेटजी, टेस्ट प्लान जो रहता है ना वो हर एक प्रोजेक्ट के लिए बन सकता है. टेस्ट स्ट्रैटेजी ना वो एक ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे होता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन कैसे अपनी स्ट्रैटेजी को डेवलप करती है. टेस्ट प्लान में आप क्या डालोगे? आप टेस्ट केस भी अंदर डाल दोगे, लेकिन टेस्ट स्ट्रैटेजी में आप टेस्ट केस नहीं डालोगे. टेस्ट प्लान ना थोड़ा लो लेवल की चीजों को कैप्चर करता है और टेस्ट स्ट्रैटेजी थोड़ी हाई लेवल की चीजों को कैप्चर करती है. ठीक है, इज दैट, डिड यू गाइस अंडरस्टैंड? Did you understand the example of test plan in the real life? Did you understand the difference between the test plan and the test strategy? Yes. So test strategy, test plan can be derived from test strategy. Okay, test plan can be derived from test strategy and not the vice versa. Yeah, so test strategy is a high level document. Okay, Priyanka, so test case, test strategy is a high level document and test plan is a low level document. Okay, so someone asked, ma'am, you were talking about the expert QA course. Can you give a detail? Okay, so I have already shared the detail, but let me tell you the detail again about the QA expert course, which is going to consist of this. Okay, so it's going to consist of manual testing plus agile. Plus ISTQB, okay. Plus Agile, plus SQL, and plus testing tools. Okay. It's a 1 month course. If you do not know, it's a 1 month course, and the fees is 15K. Okay. Yes. All right, so let me just look at the questions if anybody has. Ma'am, ye wale course mein automation? No. So this is not an automation. This is for the one who do not want to go into automation or jinhe lagta hai ki coding unse nahi ho payega. Then we want to, and then also we want to move into IT, into testing. So for this, we that is what I have suggested, that if you do not want to learn automation but still want to do testing, you upgrade yourself for ISTQB. Aap ISTQB kar lijiye, aap SQL kar lijiye, aap ALM seekh lijiye. So that is much more good than only having a manual testing course. Ma'am, automation courses ka kya hai? Okay, so we have an auto manual automation course which is Selenium with Java and Selenium with Python. Okay? Yes, this course will help you get a job as a functional tester. Yes, you're right. Because if you put that you're an ISTQB certified, you know the SQL, then people will give you a call first of all. Tab aapka resume shortlist hoga. Then people will give you a call for an interview. And then when you have multi skills,
then the chances of getting a job is much more better than just knowing one thing, isn't it? जब आपको बहुत सारी चीजें आती हैं तो चांसेस बढ़ जाते हैं ना हमारे जॉब के, कि हमें ये भी आता है, हमें कल को एसक्यूएल का कुछ क्वेरी बोलेगी कि आप एक क्वेरी लॉन्च करिए, उसकी टेस्टिंग करनी है, तो हमको आता है एसक्यूएल, तो वी कैन डू इट. रिकॉर्डिंग्स आर नॉट अवेलेबल टू डाउनलोड फ्रॉम द स्टोर, सो रिकॉर्डिंग्स विल बी अवेलेबल, यू नीड टू, दैट इज अ पेड वन. Vinod, you need to pay the amount, and then when you click on it, will ask you to pay 4599. You have to pay that amount and then go into the recording. So the recordings, the material, they are not available for free because a lot of effort has been gone by the people to create that. So so that cannot be for free. That's why we have only charging a nominal amount of fees to download that and to create get your certification also, because a lot of admin work, back work has been involved in creating all that. Okay, can you tell me some topics of ISTQB? You can ping me on WhatsApp. I can tell you the topics of ISTQB. ISTQB has somewhere around 12 or 13 chapter. उन सारे चैप्टर्स के क्वेश्चंस पूछते हैं. That is a multiple choice question, and you have to clear that. You have to clear. So we prepare for that ISTQB. हम ISTQB की preparation करवाते हैं, ठीक है? And people who are upgrading themselves, I would strongly recommend that you do an automation or a QA expert course. Otherwise, it will be little difficult for you to get into the job because आपके पास extra क्या skills हैं? इंटरव्यूअर भी तो पूछेगा ही ना कि एक्स्ट्रा क्या स्किल्स है आपके पास. या तो आप पूरा का पूरा एक मैनुअल वाला एक्सपर्ट पैकेज करिए, या फिर आप अपने आप को ऑटोमेशन में अपग्रेड करिए, बिकॉज मार्केट इज वेरी कॉम्पिटेटिव एंड यू नीड टू डिफरेंशिएट फ्रॉम अदर्स. ठीक है, ISTQB, so ISTQB batch, we are starting the ISTQB batch from Monday. So ISTQB batch is starting on Monday, Priyanka. So ISTQB batch jo hai, wo Monday se start ho raha hai. So you can get in touch and enroll yourself. Okay. And enroll yourself for that. Yeah. And that certification is a very good for the testers to highlight and have it. Okay. So if you have, I think we have ETL testing is altogether a different kind of testing that is also a part of a little bit related to database or the SQL testing, I would say. So it is a kind of a data warehouse testing. So that we also cover it. That's called the extract, transform, and load. So that is ETL is extract, transform, and load. That is a part of a data warehousing. We cover a basics of that in case you are interested. So we cover almost all the types of testing courses that you can think of. We cater to all of those. So not a problem for that. It's just that you have to decide. And what I'm trying to explain is, aap ek skill kho, sirf ek cheez seekh ke market mein mat jaiye. You upgrade yourself. Aap kam se kam testing se related do teen cheeze seekhiye. Fir aap apne aap apna resume post kariye. Fir aap jobs ke liye try kariye. Fir and we are there to help you assisting the job. Okay, so you try it that way. So then there is no looking back to that you can't get a job. But then if you just say ki maine itna kar liya aur mujhe calls nahi aa rahe hain, to you have to upgrade yourself. See, learning is something that can never be stopped, aur IT mein har din, every day there is something new upcoming, so you have to keep yourself updated. That is what I have been saying. So I think we have completed it. Tomorrow we are going to study about defect management, another interesting topic and an important topic. Tomorrow we are going to study about the defect management. ठीक है, हमारे पास अभी defect management है, अभी testing techniques हैं, अभी हमारे पास test closures हैं. We also have best practices that to you use in testing. We have SQL. So this is what all these things are there that we are going to learn in the coming days. Okay, so we still have today is the fourth day, right? So we have covered a lot, but still we have six classes more to go. ठीक है.
So just be on time, and I'm there for I'm there for 2 more minutes. If anybody has any questions, ask me, or else we are good to meet tomorrow at the same time. Guys, please do some revision. कुछ revision करके आइए, कुछ questions पूछिए मुझसे, that what is this, what is that, ma'am, how do I learn this, and I will be happy to answer. And if not, then I will ask questions. All right, everybody, then thank you for giving me an easy way to understand all the manual testing topics. Welcome guys. All right, so see you tomorrow same time. Don't forget to join at the same time, guys, and keep learning, keep studying. See you tomorrow, speak to you tomorrow. Have a nice rest of the day. Bye bye.